साक्षी, मैंने बोर्ड पे कुछ लिखा है, क्या लिखा है? साउंड्स ऑफ डबल ओ। साउंड्स ऑफ डबल ओ। डबल ओ का क्या मतलब है इसमें? मैम जो ये वर्ड लिखे हैं इसके बीच में हम दो दो ओ लगा देंगे तो ये नया वर्ड बन जाएगा। अच्छा, मतलब ये जो मैंने लेटर्स लिखे हैं इनके बीच में हम डबल डबल ओ लगा देंगे तो एक नया वर्ड बन जाएगा। चलो मुझे बताओ कैसे लगाओगी? आर डबल ओ एफ रूफ, एफ डबल ओ टी फूट, डब्ल्यू डबल ओ एल वूल, एम डबल ओ एन मून, पी डबल ओ एल पुल, डब्ल्यू डबल ओ डी डी वुड, सी डबल ओ के कुक, टी डबल ओ के टुक, बी डबल ओ के बुक, एल डबल ओ के लुक। ठीक है, ये तुमने बहुत अच्छा किया है। एक बार रीडिंग लगवा दो, ठीक है? आर डबल ओ एफ रूफ माने छत एफ डबल ओ टी फुट माने पेड़ डब्ल्यू डबल ओ एल वूल, वूल, हाँ वूल। वूल माने ऊन एम डबल ओ एन मून माने चांद पी डबल ओ एल फूल माने तालाब डब्ल्यू डबल ओ डी वुड माने लकड़ी सी डबल ओ के कुक माने पकाना टी डबल ओ के टुक माने लेना डी डबल ओ के बुक माने किताब एल डबल ओ के लुक माने देखना। तो बच्चों समझ में आया? अब इसमें जो ये ब्लैंक है इसमें डबल ओ लिखना है, ठीक है? चलिए साक्षी, पहले वाले में डबल ओ लिखो। ठीक है, चलिए परी लिखिए। डबल ओ लगाने से क्या हो गया, पढ़ो इसको। एफ डबल ओ टी, पढ़ो। एफ डबल ओ टी हाँ, फुट। फुट चलिए अंशु। पढ़ो इसको। डब्ल्यू डबल ओ एल ठीक है, क्या हो गया? वूल। हाँ, चलिए विकास। ये क्या हो गया? एम डबल ओ एन मून। मून माने चांद ठीक है, चलिए रागिनी। चलिए संगम। चलिए अनु। अनूप चलिए। चलिए करण। करण। करण नहीं है, तुम चलो। मुस्कान। सोनाक्षी। तो बच्चों डबल ओ साउंड के वर्ड समझ में आ गए? जी मैम। ठीक है।